लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करें A to Z अड्डा को और इस बेल आइकन को दबाएं और भारतीय रेल और स्टडी सारी जानकारी पाएं सबसे पहले अपने फ़ोन पर। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल A to Z अड्डा पर। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को भारतीय रेल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और जानकारियाँ बताऊँगा। ठीक है दोस्तों, उस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ठीक है दोस्तों, आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। पहले देखते हैं, सन 1890 में भारतीय रेल एक्ट पारित हुआ। ठीक है, 1890 में पहला एक्ट पारित हुआ। भारतीय रेल बोर्ड का गठन लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में सन 1905 ईस्वी में किया गया। ठीक है, भारतीय रेलों का राष्ट्रीयकरण सन 1950 ईस्वी में किया गया। चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स द्वारा 1 नवंबर 1950 को प्रथम भाप इंजन देशबंधु का निर्माण 14 अक्टूबर 1961 को, यानी 14 अक्टूबर 1961 को प्रथम विद्युत इंजन बनाया गया, जिसका नाम लोकमान था। ठीक है, सन 1950 में पेरम्बूर में रेल डिब्बा कारखाना की स्थापना की गई। ठीक है, और इंटीग्रल कोच फैक्ट्री के नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ प्रथम रेल कोच अगस्त सन 1956 बनाया गया। ठीक है, प्रथम रेल कोच 1956 में बनाया गया था। ठीक है दोस्तों, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी उत्पादन कार्य सन 1964 में प्रारंभ हुआ था। इसके द्वारा बड़ी लाइन के लिए इंजन WDM 23 जनवरी 1965 में बनाया गया था, जो बड़ी लाइन हेतु था। ठीक है दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम मेट्रो रेल प्रणाली कलकत्ता के में प्रारंभ की गई, जो 24 अक्टूबर 1984 एस्प्लेनेड व भावनीपुर से 340 किलोमीटर के बीच चलाई गई थी। ठीक है दोस्तों, 17 सितंबर 2002 को तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा दिल्ली के प्रथम मेट्रो ट्रेन की परीक्षण का उद्घाटन किया गया, जो सादरा से 30 हज़ारी के बीच चलाई गई। प्रथम मेट्रो जो चली थी वो चली थी सादरा से और 30 हज़ारी के बीच में। ठीक है दोस्तों, दिल्ली मेट्रो की रेलगाड़ियों का निर्माण जापान की मित्सुबिशी इलेक्ट्रॉनिक और कॉरपोरेशन व दक्षिण कोरिया की रोटेम कंपनी द्वारा चंगवाओ फैक्ट्री दक्षिण कोरिया में किया गया। यानी जो मेट्रो के जो कोच का निर्माण पहली बार जो हुआ था वो चीन और जापान में किया गया था। ठीक है दोस्तों, वर्ष 1996-97 के रेल बजट में रेलवे के 6 नए क्षेत्र गठित हुए। इनमें मुख्यालय इलाहाबाद, हाजीपुर, जबलपुर, भुवनेश्वर, जयपुर और व बेंगलोर थे। ठीक है, रेल मंत्री बीमा योजना 1 अगस्त 1994 में लागू हुई। ठीक है, ऑनलाइन रेल आरक्षण सुविधा 1 अगस्त 2002 को नई दिल्ली में तत्कालीन रेल मंत्री नीतीश कुमार द्वारा शुरू की गई थी। यानी जो आरक्षण, जो प्रथम आरक्षण जो जहाँ से स्टार्ट हुआ था वो हुआ था दिल्ली से, और जो तत्कालीन जो उस समय रेल मंत्री थे वो थे नीतीश कुमार। ठीक है, प्रतिदिन सबसे अधिक यात्री ढोने का श्रेय पश्चिम रेलवे को है, जिसकी मुंबई उपनगरीय रेलवे प्रणाली विश्व में सर्वाधिक 59 लाख यात्री ढोती है। ठीक है दोस्तों, पहला रेल प्लेटफॉर्म टिकट लाहौर के अब मान लो लाहौर अपने देश में है नहीं, जो पहले अपने देश में हुआ करता था, भारत में जारी किया गया था। जो मतलब रेल का प्लेटफॉर्म जो टिकट है वो सबसे पहले लाहौर में जारी किया गया था। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ याद रखना। रेलवे बोर्ड के सदस्य के पद पर नामित होने वाली भारत की पहली महिला विजयलक्ष्मी विश्वनाथ थी। ठीक है, भारत के अजमेर रेलवे भर्ती बोर्ड को उत्कृष्ट प्रबंधन के लिए नीदरलैंड ने ISO प्रमाण पत्र जारी किया है। ठीक है दोस्तों, सबसे कम दूरी वाला रेल रूट पूर्वी रेलवे का है, जो उत्तर प्रदेश में मानकपुरा से कटरा के बीच 29 किलोमीटर का है। सॉरी, मनकापुर। ठीक है, कालका शिमला के बीच शिवलिक एक्सप्रेस एक ऐसी अनोखी ट्रेन सेवा है जो पहाड़ी के रास्तों पर बने 22 किलोमीटर से ज़्यादा रेल मार्गों पर चलती है। ठीक है दोस्तों,
कोंकण रेलवे की लंबाई 760 किलोमीटर रोहा महाराष्ट्र से मंगलोर केरल तक है। ठीक है, कोंकण रेल में भारतीय रेलवे की हिस्सेदारी 51% है। ठीक है, दमदम देश का एकमात्र ऐसा रेलवे स्टेशन है जहां 3 प्रकार ब्रॉडगेज और रेलवे ईस्टर्न रेलवे, सर्कुलर उपनगरीय रेलवे, मेट्रो रेल की सुविधा उपलब्ध है। ठीक है दोस्तों, ड्योरी ऑन सन बिहार में सोन नदी पर बना सेतु अब्दुल बारी पुल देश का सबसे लंबा पुल है। ठीक है, अगर दोस्तों पूछा जाए कि देश भारत का सबसे लंबा पुल कौन है रेल ब्रिज में, तो आप बताओगे ड्योरी ऑन सन बिहार। ठीक है दोस्तों, देश का एकमात्र सबसे पुराना चालू इंजन फ्यूरी क्वीन है जिसका निर्माण 1855 ईस्वी में ब्रिटेन के थॉमसन एंड हेफसन कंपनी द्वारा किया गया था। यह किसी मुख्य मार्ग पर चलने वाली विश्व की सबसे पुरानी गाड़ी है। हैविसन है दोस्तों, माफ़ करना ये शब्द बोल नहीं पा रहा हूँ, हैविसन। ठीक है, प्रथम विद्युत रेल 3 फरवरी 1925 ईस्वी को बम्बई के वीटी से कुर्ला के बीच चलाई गई। 3 फरवरी 1925 में भारत में बम्बई के चर्चगेट से बोरीवली तक 4.5 किलोमीटर की महिलाओं के लिए एकमात्र विशेष ट्रेन चली। ठीक है, फ्लैश ऑन व्हील्स नामक विशेष ट्रेन का शुभारंभ अक्टूबर 1982 ईस्वी में हुआ था, जिसे कुछ समय बाद बंद कर दिया गया। इसे दोबारा 26 जनवरी 1992 को नई दिल्ली से जयपुर भी चलाया गया। ठीक है दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा रेलवे यह है मुगलसराय। ठीक है, बौद्ध स्थलों में दर्शनीय भारतीय रेलवे द्वारा पहली ट्रेन 2 अक्टूबर 1998 में प्रारंभ की गई। भारत की समस्त रेलगाड़ियाँ 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से प्रतिदिन 18 घंटे का सफर तय करें। तय की गई दूरी पृथ्वी की चंद्रमा की दूरी से 40 गुना होगी। भारतीय रेल रोजगार प्रदान करने वाला सबसे बड़ा उपक्रम है। रेल की अनुमति नामक हवाई डिब्बों का लगाव प्रस्ताव है। ठीक है दोस्तों, ये जो कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी। और दोस्तों, जो वीडियो में कुछ मैं 2-1 शब्द नहीं बोल पाया, जैसे कि ये देख सकते हो आप हैविसन। ठीक है दोस्तों, ये मेरे को बोलना में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है और कुछ नहीं। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को एंड शेयर करें। ये वो जानकारियाँ थी जो मैंने आपको बताई। थैंक्स फॉर वॉचिंग।